फ्रेंड्स, वेलकम टू आरजीएस व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छा हूं। जब भी हम मोटो व्लॉगिंग करते हैं और ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं तो हम लोगों को विंड नॉइस एंड विंड ब्लास्ट का काफ़ी इशू रहता है। मैं भी काफ़ी दिनों से यही इशू फेस कर रहा था और मैंने आज एक DIY ट्राई करके देखा है। तो चलिए करते हैं शुरू इस व्लॉग को। माइक की टेस्टिंग शुरू करते हैं। अब तो मैं डिफरेंट स्पीड्स पे अभी टेस्ट करूँगा। ये रहेगा आपका स्टार्टिंग में 50 की स्पीड पे टेस्ट करूँगा इसको। अभी आप लोग देख सकते हैं कि बाइक की जो स्पीड है वो करीब करीब 30 के करीब है एंड 30 से लेकर के मैं 100 की स्पीड तक टेस्ट करूँगा इसको कि 100 तक कैसा रहता है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि 40 की स्पीड पे जो ऑडियो की क्वालिटी है वो कैसी आ रही है। मैंने जो अभी माइक सेटअप किया है वो अपने हेलमेट में किया हुआ है एंड ऑडियो जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो मैं कर रहा हूँ अपने मोबाइल में। तो और मुझे ये चेक करना है कि मेरे विंड ब्लास्ट कितना आ रहा है, विंड नॉइज़ कितनी आ रही है। अगर वो नहीं आ रही है तो वो मेरे लिए बेटर रहेगा व्लॉग बनाने में फ्यूचर के लिए। तो चलिए 50 की स्पीड पे चलते हैं और देखते हैं कैसी साउंड आ रही है। तो आप सब देख सकते हैं कि 50 की स्पीड पे इस तरह से जो विंड नॉइज़ आ रही है, अभी अगर कुछ आ रही है तो आई डोंट नो कि अभी कोई विंड नॉइज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। बट हाँ, ये 55 पे अभी चल रहा हूँ मैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि कैसी साउंड आपको ऑडियो क्वालिटी कैसी मिल रही है अभी। अभी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो बोया M1 यूज़ कर रहा हूँ और अपने मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इसकी। एंड मोबाइल के साथ मैंने अपना माइक कनेक्ट किया हुआ है एंड उसी में ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है। और जो मेरा एक्शन कैमरा है उसमें इंटरनल माइक है बट एक्सटर्नल माइक वो सपोर्ट नहीं करता है। तो इसीलिए मुझे अपना वॉइस जो मुझे अपनी ऑडियो है वो किसी ना किसी तरह मोबाइल में रिकॉर्ड करनी होगी एंड जो मेरा वीडियो है वो एक्शन कैमरा में रिकॉर्ड हो ही रहा है। तो चलिए अब 50 की स्पीड से ऊपर चलते हैं। 60 की स्पीड पे देखते हैं कैसी आपको साउंड क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी कैसी आपको मिलती है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि मैं 60 की स्पीड से ऊपर ही चल रहा हूँ फ़िलहाल। तो ये आप लोगों को 60 की स्पीड पे आपको इस तरह की ऑडियो क्वालिटी मिलेगी। अगर जैसा मैंने सेटअप किया है वैसा सेटअप अगर आप करते हैं तो ऑडियो क्वालिटी मिल जाएगी अपने माइक से रिकॉर्ड करने के बाद। तो आई होप कि ये जो ऑडियो क्वालिटी है वो बेटर होगी एंड विंड नॉइज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है। मुझे हेलमेट में तो नहीं आ रही है बट स्टिल चेक करते हैं कितनी ऑडियो क्वालिटी आ रही है इसकी, कैसी अच्छी है कि नहीं है ऑडियो क्वालिटी। तो वो भी एक बार देख लेते हैं। तो चलिए 70 की स्पीड पे चलते हैं अब। तो 70 की स्पीड पे हैं हम लोग अभी एंड 70 की स्पीड पे आप लोग देख सकते हैं कि ऑडियो क्वालिटी इस टाइप से आ रही है अब। और जो मैं एक्शन कैमरा यूज़ कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ Eken H9R का। तो उसमें इंटरनल माइक सपोर्ट करता है जैसे कि मैं पहले बता रहा था, बट एक्सटर्नल माइक सपोर्ट नहीं करता है। तो जो मुझे अपनी ऑडियो अगर रिकॉर्ड करनी है अच्छे से, इंटरनल माइक रिकॉर्ड करता है बट वो इतनी अच्छी रिकॉर्ड नहीं करता है। और अगर आप लोगों को आपको रिकॉर्ड करनी है तो वो अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करनी पड़ेगी। तो चलिए 70 की स्पीड पे हम लोगों को कुछ इस हिसाब से ऑडियो क्वालिटी मिल रही है। तो चलिए चलते हैं अब 80 की स्पीड पे। 80 की स्पीड पे आप लोग देख सकते हैं कि ऑडियो क्वालिटी इस हिसाब से रहेगी एंड आई होप के विंड ब्लास्ट काफ़ी कम आ रहा होगा एंड जो नॉइज़ है विंड नॉइज़ वो भी कम होगी। तो अगर ये सेटअप कंप्लीट हो जाता है, अगर ये सेटअप कामयाब हो जाता है तो मेरा जो मोटो व्लॉगिंग का सेटअप है वो पूरा हो जाएगा अभी के लिए। तो चलिए देखते हैं अब 80 की स्पीड तक हम लोगों ने टेस्ट कर लिया है। तो चलिए 90 की स्पीड पे चलते हैं। 90 की स्पीड पे चेक करते हैं कैसी ऑडियो क्वालिटी आ रही है। तो देखते हैं कि अभी 90 की स्पीड पे, तो ये 90 की स्पीड है। हम लोग अभी 90 की स्पीड पे पहुंच चुके हैं। तो आप लोग देख सकते हैं जो 90 की स्पीड है उस पर ऑडियो क्वालिटी इस तरह से रहेगी एंड कितना आप लोगों को नॉइस आ रहा है वो देख सकते हैं आप। तो 90 के बाद अभी हम लोग मूव करके देखेंगे अभी कि 100 की स्पीड पे कैसे आती है। तो चलिए 100 की स्पीड पे चलते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं ऑडियो क्वालिटी कैसी रहेगी।
तो 100 से ऊपर ही आ चुके हैं अभी हम। 100 के करीब आप लोगों को इस तरह से साउंड जो ऑडियो क्वालिटी है वो इस तरह से मिलेगी 100 के करीब। तो आप लोग देख सकते हैं कि ऑडियो क्वालिटी जो है इस टाइप की है। एंड आई होप आप सबको ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो चलिए देखते हैं अभी साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है। मुझे चेक भी करनी पड़ेगी कि ऑडियो क्वालिटी आ रही है कि नहीं आ रही है अच्छी। अगर ऑडियो क्वालिटी नहीं आ रही है तो मुझे चेक करना पड़ेगा, फिर वापस से सेटअप करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं हम। तो आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि मैंने जो अपना सेटअप किया है वो माइक का सेटअप कुछ इस तरह से किया है, वेलक्रो लगा करके। तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा माइक है, बोया M1 माइक यूज़ कर रहा हूँ और ये वेलक्रो इसके साथ सेटअप किया हुआ है। आई होप आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करें एंड इफ यू आर न्यू टू माई चैनल प्लीज सब्सक्राइब एंड प्रेस बेल आइकन फॉर ऑल द नोटिफिकेशन। थैंक यू।